Assalamu alaikum students. Today the topic we are going to discuss is oblique shocks and expansion waves. First of all, let's check about oblique shocks. What are oblique shocks? In section 12.2, basically in chapter 12, we have discussed about Mach cone, where the Mach angle was an, let's suppose, angle alpha, which was basically produced by airplane flying at Mach number greater than 1 in case of supersonic the condition our pass thi. The Mach number is a weak pressure sound wave, so that as shown in figure 13.2a, it barely disturbs the streamline. It's the limiting case of the oblique shock. Kya kehna cha raha hai, ye dekhen yahan par, ye hamare paas Mach cone generate ho rahi hai. Jab hamare paas koi bhi object jo hai वो सोनिक स्पीड के साथ जो मूव कर रहा था, तो जो ये शॉक वेव प्रोड्यूस हो रही थी, तो जो स्ट्रीम लाइंस है, जो फ्लो डायरेक्शन है, जिस डायरेक्शन में फ्लूइड फ्लो कर रहा था बिफोर द शॉक वेव, आफ्टर द शॉक वेव हमारे पास फ्लो डायरेक्शन सेम है. इनके यूं कह लें कि उसने जो स्ट्रीम लाइन डायरेक्शन है उसको डिस्टर्ब नहीं किया है. वेल, इफ वी ज़ूम इट, if we zoom it on the airplane, we see that the nose of the airplane, we have an oblique shock, a shock wave that is aligned at some angle alpha less than 90 degree. Okay, let's see here near to the nozzle. You can see that the flow direction was basically in true sense in this direction. That is the true direction, but you can check from here that before the shock wave the actual direction is here along the red line, but after passing this shock wave, after passing this wave, we have the deviated direction here. Okay, in that case what we have to do, that flow direction or streamlines are comparatively a little bit disturbed, but as we are going away from the tip of that airplane or jet, we can see that the streamline directions is comparatively not disturbed, or you may say that we have weak oblique shock, and after a very large distance there is no disturbance in Mach cone. You may say that there is no such type of behavior like oblique shock. It means in case of moving airplane near to its nozzle, near to its tip, there is oblique shock behavior. And here you may also see that there is actual angle that was Mach cone was making an angle alpha, but now we have this shock wave making an angle beta. Now we have again angle beta, so it's basically angle deviated angle. We may say that this is now deviated angle, it's basically a new angle. And in case of shock just like this, mean to say a little bit curved shock wave, in case of such shocks in which are not straight, you may say that just like these lines which are not straight, and if we have shock waves curve in curve shape like this, then we may say that these shocks will be weak shock waves. They may have strong shocks and weak shocks in different parts of the shock wave. Well, iske baad hum move karte hain ji dobara usi direction ki taraf जो हमने जहां से छोड़ा है इसको. If we zoom into the airplane, we see that the nose of the airplane will have oblique shock, a wave shock that is aligned at some an angle alpha less than beta 90 less than 90 degree. तो वो हमने कहा कि आप जो न्यू एंगल बन रहा है वो beta less than 90 degree है. तो the flow, this oblique shock causes the streamline to abruptly change in the direction. और ये जो है ये हमने देखा था कि इसके अंदर क्या था, स्ट्रीम लाइन जो है वो अपनी डायरेक्शन को चेंज कर रही हैं. वेल,
फर्दर अवे फ्रॉम द एयरप्लेन वी स्टिल हैव एन ओब्लिक शॉक, उससे थोड़ा सा जब दूर गए हैं तो फिर हमारे पास ओब्लिक शॉक है, बट इट इज प्रोग्रेसिवली वीकर बिकॉज बीटा डिक्रीजेस। ये देखें यहाँ पे एंगल बीटा है, उसके बाद जाने के बाद ये वाला एंगल क्या हो गया, थोड़ा सा कम हो गया। एंगल बीटा डिक्रीज होने का मतलब क्या है कि आप लोग यहाँ पे आप हॉरिजेंटल के साथ यहाँ एंगल बना के देखें तो ये एंगल जो है वो पहले वाले एंगल से कंपैरेटिवली लेस वैल्यू आप लोगों को देगा। इट मीन्स अ लिटिल बिट अवे फ्रॉम द नोज वी हैव कंपैरेटिवली वीकर ओब्लिक शॉक एंड experiences small deflection until far away from the airplane and oblique shock becomes a Mach cone. और उसके बाद थोड़ा सा ज्यादा दूर चले जाएं, ये देखें dotted line बताने के बाद काफी दूर जाने के बाद ये जो oblique shock थी that is basically equal to Mach cone. ये double lines जो हैं ये हमने shock waves को oblique shock से denote कराया हुआ है, और ये जो हमारे पास single line है ये that is basically Mach cone. A supersonic airplane doesn't necessarily generate an oblique shock that is attached to its nose. We may instead have a detached normal shock ahead of airplane. अच्छा, जो हमारे पास oblique shock बन रही है वो जरूरी नहीं कि जो point of deflection है, ये जो हमारे पास point of deflection है, ये oblique shock यहाँ पे मौजूद थी, तो यहाँ से wave travel करती हुई आई, streamline जो है, उसके बाद deflect होगी। जरूरी नहीं कि nose के पास जो है वो tip के साथ ही ओब्लिक शॉक जनरेट हो, यानी कि टिप के साथ अटैच हो या मैक कोन के साथ अटैच हो। मैक कोन भी यहीं से स्टार्ट हो रही थी बेसिकली, मैक कोन और ये दोनों की दोनों इकट्ठी ही एक जगह से स्टार्ट हो, बट देर में आल्सो ओब्लिक शॉक्स दैट मे बी डिटैच। डिटैच का मतलब ये है कि जो हमारे पास ओब्लिक शॉक्स हैं दे मे आल्सो अराइजेस इन फ्रंट ऑफ इट्स नोज, वो नोज से थोड़ा सा दूर भी क्या है जनरेट हो सकते हैं। अब उसके हम देखेंगे कि उसकी इलस्ट्रेशन क्या है कि वो कैसे जनरेट होती हैं। इन फिगर 13.27 एज एन एयरप्लेन एक्सेलरेट टू इट्स सुपरसोनिक क्रूजिंग स्पीड द फ्लो विल प्रोग्रेस फ्रॉम सबसोनिक थ्रू सुपरसोनिक विद अ डिटैच्ड नॉर्मल शॉक टू अटैच ऑब्लिक शॉक्स दैट बिकम इंक्रीजिंगली प्रेस्ड अगेंस्ट द एयरप्लेन सरफेस। ये देखें जब हमारे पास बिल्कुल सबसोनिक स्पीड से जा रहा था तो क्या हो रहा होगा, हमारे पास ये पैटर्न है उसका, जैसे जैसे हम सुपर सबसोनिक से सुपरसोनिक कंडीशन की तरफ आते हैं वैसे वैसे हमने ये कहा था कि जो मैक जो साउंड बैरियर है उसके आगे जनरेट होता है, और उसी टाइप से हमारे पास उसके आगे जो है वो मैक कोन जो सॉरी ओब्लिक शॉक जनरेट होना शुरू हो जाता है, और ओब्लिक शॉक जैसे जैसे इंक्रीजिंग मैक नंबर होगा ओब्लिक शॉक नोज के करीब आता जाएगा, और उसके बाद भी अगर हम मजीद और मैक नंबर को इंक्रीज करवाते जाएंगे तो वही ओब्लिक शॉक क्या होता चला जाएगा, ये प्लेन की जो सरफेस है इसके साथ प्रेस होता चला जाएगा। यहाँ पे आप लोग देखें यहाँ पे जो बीटा है वो कंपैरेटिवली ज्यादा है, उसके बाद जैसे जैसे एम इंक्रीज हुआ है वैसे वैसे जो बीटा है जो हॉरिजेंटल के साथ एंगल है इसका ओब्लिक शॉक का दैट इज गोइंग ऑन डिक्रीजिंग एज वेल एज स्पीड इज इंक्रीजिंग हियर दैट एंगल बीटा इज डिक्रीजिंग। We can explain these flow phenomena using concepts we develop in our analysis for normal shocks. Consider an oblique shock as shown in figure 13.28A. ये हमारे पास oblique shock है जो कि इसमें generate हो रही है, that is oblique shock, and here's velocity of the streamline before the oblique shock and that is after the oblique shock, and obviously if there is an oblique shock, in case of oblique shock streamline will not continue its direction, it will deviate it through some an angle of theta. to ye hamare paas let suppose inki jo velocities hain wo ek dusre ke sath theta jo hain wo angle bana rahi hain, jabki jo oblique shock yahan par generate ho rahi hogi that is deviated angle beta. to jo shock wave ka angle hai horizontal ke sath that is beta, aur jo streamlines aa rahi hain hamare paas unki velocity in front of and after that is v1 and v2. It is at some an angle beta with respect to the incoming supersonic flow. Shock wave is at an angle beta with velocity v1. Basically, ये हमारे पास incoming supersonic flow है with velocity v1 and causes to the flow to deflect at some an angle theta with velocity v2 after the shock or after shock wave that is deflected through an angle theta. It's convenient to orient the xy coordinates orthogonal to the oblique shock and decompose v1 and v2 into components normal and tangential shocks.
here basically that was at some angle beta. हमने इसको क्या कर लिया है, हमने इस ओब्लिक शॉक को यूं कह लें कि इस सारी डायग्राम को हमने थोड़ा सा रोटेट करके और खड़ा कर लिया है. तो ये हमारे पास जो चीज थी, हमने जब इसको रोटेट कराया है तो क्या हो गया, हमारे पास ये जो लाइन थी इसको हमने इस तरीके से ड्रॉ कर लिया कि ये मेरे पास ओब्लिक शॉक है जो कि हमने एज्यूम करी हुई थी. ओके, दैट इज बेसिकली ओब्लिक शॉक. वेल, ये जो ओब्लिक शॉक, ये जो बीटा इंक्लाइंड थी उसको हमने यूं लिख लिया. तो ये चूंकि हॉरिजेंटल फॉर्म में थी, अब ये हमारे पास जब ये स्ट्रेट वर्ड डायरेक्टेड आ गई है तो ये जो हमारे पास है वो यूं कह लें कि स्पेसिफिकली इस टाइप से जो हमें जो नजर आ रही होगी, ये V1 जो है. अच्छा, V1 की एक प्रॉपर्टी जरूर होगी कि याद रखें कि ये अगर हमारे पास जो V1 स्पीड है ये वाली, तो ये जो हमारे पास लाइन थी इसके साथ V2, ये देखिए ना, इसी को मैं एक्सपेंड कर दूं तो ये जो शॉक है यहाँ पे एंगल क्या बना रही थी, बीटा बना रही थी. अगर यहाँ पे एंगल बीटा बना रही थी तो इसको इसके कंपोनेंट में डिवाइड करें तो ये वर्टिकल के साथ इसका मतलब V1 जो है वो एंगल क्या बना रहा होगा, बीटा बना रहा होगा. तो ये वाला एंगल, इस वजह से यहाँ पे क्या लिखा है कि हमारे पास एंगल बीटा बन रहा है. वेल, अब एक एंगल कन्फर्म हो गया कि दैट इज बीटा. अच्छा, उसके बाद एंगल बीटा हमारे पास पूरे का पूरा नहीं बन रहा था, जो वेव है वो डिफ्लेक्ट हुई थी थ्रू सम एंगल अल्फा, तो ये टोटल एंगल बीटा बन रहा था, ये एंगल जो है वो अल्फा बना था. तो वर्टिकल के साथ जो एंगल है वो हमारे पास बीटा माइनस अल्फा बनेगा. ओके, तो ये हमारे पास V1 थी. तो V1 के हमारे पास दो कंपोनेंट बनेंगे, एक जो है हमारे पास टेंजेंशियल कंपोनेंट बनेगा जो अलोंग द ओब्लिक शॉक बनेगा, और एक हमारे पास नॉर्मल कंपोनेंट बनेगा. सेम हमने काम जो है वो V2 के लिए करना है. अब V2 का यहाँ पे जो एंगल है बीटा माइनस अल्फा, ये मैंने आप लोगों को बता दिया कि इसकी रीजन ये है कि जो V2 हमारे पास डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड थी तो उसका ओवरऑल एंगल यहाँ तक जो है वो ये टोटल एंगल बीटा बन रहा था और यहाँ से यहाँ तक एंगल जो है वो अल्फा है. तो अगर टोटल एंगल बीटा था और ये एंगल अल्फा है तो ऊपर वाला जो एंगल है हमारे पास बीटा माइनस अल्फा बच गया हुआ है. वेल, वी कैन एक्सप्लेन दिस फ्लो फिनोमेना यूजिंग कॉन्सेप्ट्स टू डेवलप इन आवर एनालिसिस फॉर नॉर्मल शॉक्स. ये हमारे पास वही बात है कि ये एग्जांपल है जिसमें एंगल बीटा पर मौजूद है कोई भी ओब्लिक शॉक, वेलोसिटी वी वन आई है और वी टू जो है वो डिफ्लेक्टेड एट एन एंगल थीटा. तो ये हमने डायग्राम से इसको चेक कर लिया कैसे एंगल थीटा उसके साथ डिफ्लेक्ट हुई है. इट्स कन्वीनियंट टू ओरिएंट द एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स ऑर्थोगोनल टू द ऑब्लिक शॉक्स एंड डीकम्पोज वी वन एंड वी टू इनटू इट्स कंपोनेंट नॉर्मल एंड टेंजेंशियल टू द शॉक्स. तो हम उनके ये बी कंपोनेंट, इसके जैसे अभी आप लोगों को बताया कि इसके नॉर्मल और टेंजेंशियल कंपोनेंट्स में इसको डीकम्पोज कर सकते हैं. In figure 13.2ab with appropriate subscripts, the control volume is assumed to have an arbitrary area before and after the shocks and infinitesimal thickness across the shock. Here we have also assumed a control volume. ये जो आप लोगों को नजर आ रहा होगा control volume यहाँ पे, और इसका बहुत ही small area before and after the shock मौजूद है. For this infinitesimal control volume, we can write basic equation continuity momentum and first and second law of thermodynamics. तो इसके लिए हमारे पास तमाम की तमाम ओब्लिक शॉक्स के लिए हम देखते हैं कि जो हमारे पास तमाम इक्वेशंस हैं कंटिन्यूटी मोमेंटम फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स एंड सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स वो क्या होंगी. तो उन इक्वेशंस को राइट जब हम करेंगे तो अभी उनका हम बिहेवियर देखते हैं. वेल, सबसे पहले हमारे पास जो इक्वेशन है दैट इज कंटिन्यूटी इक्वेशन. कंटिन्यूटी इक्वेशन की कौन सी क्या फॉर्म थी, हम क्या लिखते थे कंटिन्यूटी इक्वेशन में? पार्शियल ओवर पार्शियलिटी इंटीग्रल रो डी वी प्लस सरफेस इंटीग्रल रो वी डॉट डी ए. अब हम स्टडी अजम्पशन ले रहे हैं तो हम स्टडी की वजह से जो टाइम डिपेंडेंस टर्म है उसको इग्नोर कर देते हैं. तो इंटीग्रल रो वी डॉट डी ए बच जाएगा आप लोगों के पास और उसकी फाइनल वैल्यू माइनस इनिशियल वैल्यूज इन टर्म्स ऑफ नॉर्मल डायरेक्शन.
Well, the tangential velocity of the component V1 and V2 through an infinitesimal area, so do not contribute to the continuity. ये याद रखें कि हमारे पास चूंकि जो tangential component की बात हो रही थी, तो tangential components जो होंगे वो tangential components इतने ज़्यादा vary नहीं करेंगे. स्मॉल डिफ्लेक्शन के लिए हमारे पास नॉर्मल कंपोनेंट अपना ज्यादा रोल प्ले करेगा, क्योंकि इनफिनिटेसिमल स्मॉल एरिया के अंदर हम जो है चेंजेस ले रहे हैं. तो यहाँ पर जस्ट टेंजेंशियल जो नॉर्मल कंपोनेंट्स हैं उन्हीं की ही हमने जो है जो चेंजेस हैं उनको इंक्लूड किया है. फ्रॉम हेयर रो वन वी वन ए एरिया जो है वो कैंसिल आउट होने के बाद रो वन वी वन इज इक्वल टू रो टू वी टू. In case of momentum equation, यहाँ पर secondary equation हम write करने लगे हैं, that is momentum equation. और momentum equation में हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले we get an interesting result if we look first at the tangential y component. यहाँ पर सबसे पहले tangential component को ले रहा है कि हमारे पास जो surface forces हैं, body forces हैं, अगर हम body forces को ignore कर दें steady assumption लें, तो हमारे पास सरफेस फोर्सेस अलोंग वाई डायरेक्शन इज इक्वल टू इंटीग्रल वी डॉट रो वी डॉट डीए. उसके बाद हमने ये कहा कि जो परपेंडिकुलर डायरेक्शन है वहां पर जो सरफेस फोर्सेस हैं वो कोई अप्लाई नहीं हो रही परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, इसका मतलब ओवरऑल फोर्सेस जो हैं वो जीरो हैं. एंड These terms at final value minus initial value जो आप लोगों के पास आएंगे उसको जब simplify करेंगे, rho one v one a और rho two v two a चुके दोनों same हैं, तो ये दोनों एक दूसरे को cancel out कर लेंगे, तो v two t और v one t, इसका मतलब ये हो गया कि हमें ये पता चल गया कि जो tangential direction में जो velocity है वो disturb नहीं होती, क्योंकि second और first velocity in tangential direction जो हमारे पास है वो same है. Hence we have proved that oblique shocks has no effect on the velocity component parallel to the shock. तो जो टेंजेंशियल डायरेक्शन है या जो टेंजेंशियल कंपोनेंट है जो के या वो वाला कंपोनेंट जो कि हमारे पास पैरेलल टू शॉक वेव है, उस कंपोनेंट के ऊपर वेलोसिटी का कोई फर्क नहीं होता. वी वन टेंजेंशियल और वी टू टेंजेंशियल जो है वो सेम है, इसका मतलब वेलोसिटी का सिर्फ एक ही कंपोनेंट डिस्टर्ब होता है, दैट इज नॉर्मल कंपोनेंट ऑफ द वेलोसिटी. और ये हमने पहले भी देखा था कि जब नॉर्मल शॉक से कोई भी फ्लूइड फ्लो करके जाता है तो हमारे पास उसकी जो ये वाला कंपोनेंट है जिसे अब हमने नॉर्मल कंपोनेंट का नाम दिया हुआ, ये कंपोनेंट या ये वाली वेलोसिटी जो है वो डिस्टर्ब होती है बिफोर एंड आफ्टर द फ्लूइड. सो नाउ वी आर डिस्कसिंग अबाउट नॉर्मल कंपोनेंट अलोंग द एक्स डायरेक्शन, सरफेस फोर्स अलोंग द एक्स डायरेक्शन एंड बॉडी फोर्सेस स्टेडी कंडीशन प्लस वी रो वी डॉट डी ए. यहाँ पर जो आप लोगों ने टेंजेंशियल कंपोनेंट देखा था, तो टेंजेंशियल डायरेक्शन में सरफेस फोर्सेस कोई आप रोल प्ले नहीं कर रही थी, लेकिन यहाँ पर जो फोर्सेस हैं वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन डायरेक्टेड जो फोर्सेस होंगे वो अप्लाई हो रही होंगे, विच आर बेसिकली प्रेशर फोर्सेस. तो पी वन ए और पी टू ए, ये पी वन ए इस वजह से लगाया कि हमारे पास जो फर्स्ट एरिया है हमारे पास उसमें प्रेशर जो है वो अलॉन्ग द डायरेक्शन अलॉन्ग द फ्लो डायरेक्शन एक्ट कर रहा होगा, और जो सेकेंड एरिया है उस पर अपोजिट टू द फ्लो डायरेक्शन जो है वो एक्ट कर रहा होता है, तो इस वजह से पी वन पॉजिटिव और पी टू हमने नेगेटिव लिया हुआ है. जबकि दूसरी तरफ जो इंटीग्रल है ओवरऑल दैट इज फाइनल माइनस इनिशियल वैल्यूज एंड एन कैप ऑफ बी फंक्शनल वैल्यू एट बी माइनस फंक्शनल वैल्यू ऑफ ए इफ वी आर मूविंग फ्रॉम ए टू बी. आफ्टर सॉल्विंग दीज एंड सब्स्टिट्यूटिंग बेसिकली फर्स्ट ऑफ ऑल कैंसिल आउट द एरिया टर्म एंड देन simplifying we have p1 plus rho 1 v1 square is equal to p2 plus rho 2 v2 square. ab ye yaad rakhe ki ye sath sath in equation ko 13.45b isse pehle jo continuity equation ki final form bani thi usko 13.45a ka naam de diya tha, ab isko 13.45b ka naam de diya. hum continuity momentum jo laws of thermodynamics hain yani ki first law of thermodynamics hoga ya second law of thermodynamics hoga, उन तमाम को सॉल्व कर करके हम जो एक पूरा सेट ऑफ इक्वेशंस बना रहे हैं जो कि गवर्निंग सेट ऑफ इक्वेशंस होगा इन केस ऑफ ऑब्लिक शॉक्स. नेक्स्ट वी आर मूविंग टुवर्ड्स फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, उसके जो हमने इंटीग्रल फॉर्म लिखे सबसे पहले, और उसके बाद हमने जो एडियाबेटिक फ्लो कंसिडर कर लिया है और वर्क टर्म्स जो है तमाम की तमाम जीरो ले ली है और ग्रेविटेशनल फोर्सेज को हमने जीरो एज्यूम कर लिया है. उसके रीजन ये कि यहाँ पर जो हमारे पास ये एनर्जी आ रही थी इसके अंदर जो है वो
पोटेंशियल टर्म्स भी आ रही थी, इंटरनल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल टर्म्स थी, तो पोटेंशियल टर्म्स जीरो हो जाएंगे क्योंकि हम जो बॉडी फोर्सेज हैं या जो ग्रेविटेशनल इफेक्ट्स हैं उसको क्या कर रहे हैं, निगलेक्ट कर रहे हैं। तो स्टडी कंडीशन की वजह से ये जीरो हो जाएगा फर्स्ट अजम्पशन की वजह से, फिफ्थ अजम्पशन की वजह से ये वर्क टर्म जीरो हो जाएंगे, वर्क रेट्स जो हैं, और फोर्थ टर्म की वजह से एडियाबेटिक है तो हीट फ्लो जो है अक्रॉस द वॉल जो हमारे पास वो जो है हीट फ्लो रेट वो जीरो हो जाएगा। तो तमाम की तमाम टर्म्स बाकी जीरो हो जाएंगी और हमारे पास सिर्फ ये एक टर्म बच जाएगी। तो इस टर्म का अब हमने क्या करना है, इस टर्म को सिंप्लीफाई करें। अब यहाँ पर इस टर्म के अंदर e की ये जो बची हुई वैल्यू है u प्लस v स्क्वायर ओवर 2 वो भी पुट कर दी, e प्लस p न्यू, तो e की जगह पे u1 प्लस v1 स्क्वायर ओवर 2 आ गया है और p1 न्यू जो है वो एज इट इज आ गई है टर्म। तो ये टर्म्स जब हमने पुट कर ली हैं यहाँ पर, तो अब तमाम टर्म्स के अंदर देखें एरिया वेक्टर मौजूद है या रो वन वी वन ए वन चूंकि सेम वैल्यू है तो कैंसिल आउट कर दें और ए यू प्लस पी न्यू को एच का नाम दे दें, ठीक है जी, एंथैल्पी फॉर्म जो है, तो एच वन प्लस वी वन स्केयर ओवर टू इज इक्वल टू एच टू वी टू स्केयर ओवर टू, ये मेरे पास वैल्यू आ गई है। और बट ईच वेलोसिटी कैन बी रिप्लेस्ड बाय इट्स पाइथागोरियन सम, और हर वेलोसिटी को हमने क्या कहा है, चूंकि ये v1 velocity है, it's also you may say that actual velocity contains two Cartesian components just like tangential and normal component, तो अगर हमारे पास कोई भी vector v हो जिसके vx और vy दो component हो तो v square होता है vx square plus vy square, तो मैंने यही काम किया है कि यहाँ पर उसके जो components के squares के sum के form में उसको लिख दिया है। तो v1 square क्या आ जाएगा, v1 normal square plus v1 tangential square, ये देखें यहाँ पर Pythagoras theorem जब आप लोग लगाएंगे ये v1 थी, ये जो लाइन है सॉलिड लाइन, तो v1 को x कंपोनेंट स्क्वायर प्लस y कंपोनेंट स्क्वायर होल स्क्वायर रूट लिखते हैं, तो अब वहां पर v1 का चूंकि स्क्वायर है तो इस वजह से वो जो स्क्वायर रूट है हमें नजर नहीं आ रहा। सेम इज द प्रोसेस फॉर v2 स्क्वायर, ओके। उसके बाद हमें एक चीज और पता थी कि जो टेंजेंशियल कंपोनेंट है उसमें वेलोसिटी डिस्टर्ब नहीं हुई, इसका मतलब v1 टेंजेंशियल कंपोनेंट स्क्वायर और v2 टेंजेंशियल कंपोनेंट स्क्वायर बोथ आर सेम, तो इनको सेपरेट सेपरेट टर्म में लिखेंगे, तो ये वाले जो दोनों टर्म है ये एक दूसरे को क्या कर लेंगे कैंसिल, या v1 square over 2 और v2 square over 2 एक दूसरे कैंसिल आउट कर लेंगे, तो v2 v1 square normal component over 2 बच जाएगा। तो ये हमारे पास जो चीज है ये फाइनली 13.45c ये टर्म हमारे पास लास्ट में आ जाएगी। वेल नेक्स्ट वी हैव सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। फर्स्ट ऑफ ऑल इसके जो जनरल इक्वेशन थी सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स की उसको राइट किया हमने, एडियाबेटिक प्रोसेस की वजह से जो फ्लो रेट्स हैं हीट फ्लो वो तमाम जीरो हो गए और स्टेडी कंडीशन की वजह से ये टर्म जीरो हो गए, तो हमारे पास सिर्फ ये टर्म बची कि दैट टर्म विल बी पॉजिटिव, तो इसको हम क्या कह सकते हैं एस रो टू वी टू एन ए माइनस दीज वैल्यूज, तो इसमें रो वन वी वन ए और रो टू वी टू ए चूंकि सेम है तो ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, तो एस टू माइनस एस वन पॉजिटिव, ये यूं कह सकते हैं कि S2 greater than S1, it means कि हमारे पास जो है एंट्रोपी इज गोइंग ऑन इंक्रीजिंग और सेकंड एंट्रोपी इज मोर देन फर्स्ट एंट्रोपी टर्म। द कंटिन्यूटी एंड मोमेंटम इक्वेशन एंड द फर्स्ट एंड सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स फॉर एन ऑब्लिक शॉक्स आर गिवन एज 13.45 a टू 13.45 d। ये कौन कौन सी इक्वेशन की बात हो रही है मैं आपको बता देता हूँ, अभी जो हमने इक्वेशन ड्राइव की हैं सॉरी ये मैं थोड़ा सा शायद इसको पेजेस को ज्यादा मूव करवा दिया हमने, that was first derived equation
जिसको हमने 13.45 ए का नाम दिया था, ठीक है जी। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट इक्वेशन, ये मैं इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर लेता हूँ, बल्कि दैट इज आर फर्स्ट इक्वेशन 13.45 ए। फिर उसके बाद हमने इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया और जो इक्वेशन है वो ये आ गई 13.45 बी, ये मोमेंटम इक्वेशन से ड्राइव की थी। फिर हमने फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स को सिंप्लीफाई किया और उससे ये इक्वेशन जनरेट की, दैट वाज 13.45 सी, एंड दैट इज द फॉर्म ऑफ फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। एंड लास्टली ये हमारे पास एस टू माइनस एस वन ग्रेटर देन एस टू ग्रेटर देन एस वन, ये हमारे पास तमाम वो इक्वेशन हैं जो कि गवर्निंग इक्वेशन बन गए हैं, यूं कह लें जैसे कि ऑब्लिक शॉक्स के। The continuity and momentum equation and the first and second law of thermodynamics for an oblique shock are 13.45 A to 13.45 D. Examination of these equations shows that they are identical to the corresponding equations of the normal shocks we have derived in 13.3. उस section में जो हमने derive की थी 13.11 cases ये almost उसी जैसी हैं, except V1 and V2 are replaced with the normal components. सिवाय इसके कि जहां पर वेलोसिटी कंपोनेंट वेलोसिटी थी वहां पर वेलोसिटी का नॉर्मल कंपोनेंट सिर्फ आया हुआ है। हेंस वी कैन यूज ऑल ऑफ द कॉन्सेप्ट्स एंड इक्वेशन ऑफ द सेक्शन 13.3 ऑफ आवर नॉर्मल शॉक्स एज लॉन्ग एज वी रिप्लेस द वेलोसिटीज बाय देयर नॉर्मल कंपोनेंट्स। तो वेलोसिटी को उसके नॉर्मल कंपोनेंट से रिप्लेस कर दें और वेलोसिटी के नॉर्मल कंपोनेंट की वैल्यू क्या आएगी, वी वन साइन बीटा। अभी ये बता दूं कि वेलोसिटी का वी वन साइन बीटा और सेकंड का नॉर्मल कंपोनेंट V2 sin beta minus theta कहां से आया, ये देखें इसी डायग्राम पे। ये अगर हमारे पास V1 है, ये वैल्यू जो हमारे पास V1 है, तो ये V1n को यहां पे पुट कर लें आप लोग, तो इस बीटा के लिहाज से ये जो V1n है ये परपेंडिकुलर है और V1t जो है वो बेस है, तो जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट होता है V1n वो V1 sin बीटा बन जाएगा और ये जो है V1 cos बीटा बन जाएगा। इसी तरीके से ये वाला एंगल अगर हमारे पास बीटा माइनस थीटा है तो यहाँ से इस कंपोनेंट को आप V2n कह दें अगर, तो ये V2 है हमारे पास, ये कंपोनेंट इस डायरेक्शन में V2 टेंजेंशियल कंपोनेंट है, इधर नॉर्मल कंपोनेंट है, तो टेंजेंशियल कंपोनेंट बेस बन रहा है और नॉर्मल कंपोनेंट जो है परपेंडिकुलर, तो वो क्या आ जाएगा V2n sin beta minus theta। तो यहां से हमने उसके जो normal components है उनकी values in terms of sin and cosine लिख ली है। तो जहां जहां भी फिर हमारे पास velocities आती थी, जैसे कि first Mach number है तो अब Mach number का normal component आएगा, that will be equal to m1 over c1, that is equal to m1 sin beta, क्योंकि ये v1 over v1 sin beta है, तो v1 over c1 m1 बन गया, m1 sin beta, तो m2n जो है वो क्या आ जाएगा, v2 over v2 sin beta minus theta over c2, तो v2 over c2 को हम m2 कह रहे हैं, तो ये मेरे पास sin beta minus theta as it is आ गया। Now the remaining cases may be used as it is, जो हमने इससे पहले जो set drive किया था set of equations के just using first Mach number, we may also derive each and every quantity like second Mach number, P02 over P01, temperature ratios, pressure ratios and density ratios at second and first cross sectional area. तो इन तमाम को हम find out कर सकते हैं उसी तरीके से, फर्क सिर्फ इतना पड़ा है कि अब ये जो Mach number है M1, ये M1 वो simple M1 नहीं है, बल्कि this M1 is basically normal M1 M1n which is equal to m1 sin beta, which is m1 sin beta, and m2n is basically m2 sin beta minus theta. तो बाकी जो सेट ऑफ इक्वेशन है वो बिल्कुल एज इट इज यूज होगा, जैसे हमने पहले तमाम इक्वेशंस के लिए यूज किया था। दिस सेट ऑफ इक्वेशंस 13.48 अलोंग विद इक्वेशन 13.46 एंड 47 कैन बी यूज्ड टू एनालाइज ऑब्लिक शॉक प्रॉब्लम्स। तो जो ओब्लिक शॉक्स की वेव्स के लिए आपने जो रिलेशन ड्राइव किए थे और ये 48 के जो रिलेशन हैं, जो अब वाले हैं जो हमारे पास सिंपल शॉक वेव्स के लिए थे और जो हमने ये ड्राइव किए थे 13.46 से, तो इन तमाम को हम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं ओब्लिक शॉक वेव्स को
डिस्कस करने के लिए। अपेंडिक्स E5 जो है ये हमारे पास डिफरेंट वैल्यूज ऑफ मैक नंबर के लिए इन वैल्यूज को फाइंड आउट करके उसने दिखाया हुआ है। अब आप लोगों को एक और बात भी बता दूं कि उस अपेंडिक्स पर पहले मैं आपको लिए चलता हूं अपेंडिक्स E5 पर कि अपेंडिक्स E5 हमें कहता क्या है, फिर हम यहीं पे वापस आएंगे। Okay, that is the appendix A5 in which MAC number is not written as simply MAC number. क्योंकि last time आप लोगों को मैंने जो appendix दिखाया था वो ये वाला appendix था, ये critical values के लिए था, supersonic जो condition थी, और ये वाला MAC number हमने discuss किया था simple values के लिए। Well, मैं अब E5 को ही discuss करता हूँ। That is for oblique shocks. Here MAC number are basically which are used here. These MAC number are not simple MAC number. Now these MAC numbers are normal components. मतलब ये कि M1N जो है यहाँ पर M1 sin beta value है. Okay. अब इन MAC number को use करके ये देखें यहाँ पर कि अगर MAC number 1N को आप लोग 1 लें तो फिर उसके according ये तमाम values 1.5 लें तो ये तमाम वैल्यूज आप लोगों को क्या कहा जा सकता है कि ओब्लिक शॉक्स के लिए अगर मैक नंबर 1 ये हो तो मैक नंबर 2 P02 ओवर P01 T0 T2 ओवर T1 ये तमाम वैल्यूज फाइंड आउट करें तो आप लोगों ने K की जगह पे 1.4 और मैक नंबर 1N की जगह पे ये वाली वैल्यूज पुट कर करके M2N P02 ओवर P1 T2 ओवर T1 P2 ओवर P1 और Rho2 ओवर Rho1 की वैल्यूज को इंश्योर करना है कि क्या यही हमारे पास तमाम के तमाम आंसर्स आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। एंड सिमिलरली मैक नंबर 1 जो है दैट वाज M1 साइन बीटा देन ओके तो फिर हमारे पास जब बीटा की अगर स्पेसिफिक वैल्यूज हो तो M1N हम यूज कर सकते हैं तो वहां से एंगल थीटा जो है इन टर्म्स ऑफ बीटा भी आप लोग फाइंड आउट कर सकते हैं तो टेन थीटा जो है हमारे पास इसके इक्वल होता है ये इन दोनों का आपस में रिलेशन यहां पर ड्राइव किया हुआ है तो आप लोग उस वैल्यू के अंदर बीटा के डिफरेंट वैल्यूज पुट करने के बाद आपको अंडर डिफरेंट बीटाज एंड यानी कि M1 आपको और बीटा अगर गिवन हो तो M1N आपको पता चल जाएगा तो उससे आप लोगों को थीटा और ये तमाम वैल्यूज फाइंड आउट करनी आनी चाहिए। ये टेबल आप लोगों को बेसिकली प्रिपेयर होना चाहिए जो कहने का असल मतलब है। ओके जी हम दोबारा अपने उसी टॉपिक की तरफ मूव करते हैं ऑब्लिक शॉक्स की तरफ। वेल नाउ वी हैव एन एग्जांपल इंपॉर्टेंट एग्जांपल हियर Air at minus 2 degree centigrade and 100 kilopascal is traveling at a speed of 1650 meter per second. ये स्पीड दी हुई है हमारे पास उसका जो प्रेशर गिवन है इनिशियल और टेम्परेचर गिवन है. Find the pressure, temperature and speed after the air experiences a normal shock. P2, V2, T2 find out करना है आप लोगों ने. Compare with the pressure, temperature and the speed if the air instead experiences an oblique shock at an angle of beta is equal to 30 degree. मिनटू से आप लोगों को बीटा गिवन है फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू फाइंड आउट मैक नंबर 1 व्हिच इज इक्वल टू V1 ओवर C1 तो यहां से C1 की वैल्यू जो है KRT1 से आप लोग फाइंड आउट करेंगे तो ये आप लोगों के पास मैक नंबर 1 आ गया है बीटा आप लोगों को गिवन है। अच्छा मैक नंबर 1 से हम क्या कर सकते हैं मैक नंबर 2 मैक नंबर 3 ये तमाम वैल्यूज को फाइंड आउट किया P2 ओवर P1 T2 ओवर T1 और V2 ओवर V1 को ये नॉर्मल शॉक्स के लिए जो हमारे पास टेबल था उसके लिए जो गवर्निंग इक्वेशंस का जो हमने सेट बनाया था ये वो तमाम वैल्यूज हैं ओके 13.20 जो इक्वेशंस हमने यूज की थी फ्रॉम दिस डाटा T2 T1 P2 वो भी हमने फाइंड आउट कर ली और अगर ओब्लिक शॉक को ऑब्जर्व करें तो फिर याद रखिएगा कि फिर V1 और V2 सिंपल वेलोसिटीज नहीं रहेंगी बल्कि उनके जो है वो नॉर्मल कंपोनेंट्स आ जाएंगे
जिसके अंदर साइन बीटा और कॉस बीटा की वैल्यूज आएंगे, बीटा अपना रोल प्ले करेगा, और मैक नंबर सिंपल मैक नंबर नहीं रहेगा, वी वन एन ओवर सी हो जाएगा। तो अब मैक नंबर वन एन की वैल्यू चेंज हो जाएगी, और अब इसके अंदर भी मैक नंबर टू एन होगा, पी टू पी ओवर पी वन, टी टू ओवर टी वन और वी टू ओवर वी वन। अब इसके अंदर सब में जहां पर मैक नंबर रिलेशन के अंदर एन सबस्क्रिप्ट के साथ ये वाला जो सेट है जो मौजूद है उनको आप लोगों ने यूज करना है। तो ये तमाम वैल्यूज जब आप यूज करेंगे तो हमारे पास यानी कि ये एक बड़ी लॉन्ग कैलकुलेशन हमारे पास बनेगी। ये फर्स्ट टेबल भी जो नॉर्मल शॉक की इक्वेशंस हम यूज करेंगे, और सेकेंडली जो ओब्लिक शॉक के लिए हम इक्वेशंस यूज करेंगे, ये तमाम की तमाम जो कैलकुलेशन है दैट इज दे आर वेरी हाई कैलकुलेशन, और इनको कैलकुलेट करने के बाद फिर हम जो है ये तमाम वैल्यूज फाइंड आउट करने में कामयाब हो सकेंगे। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद जब हमने एक तो तमाम वैल्यूज एट सेकंड एंड फाइंड आउट करनी है ओब्लिक शॉक के लिए भी, और उसमें जो सेकंड वेलोसिटी है टेंजेंशियल वेलोसिटी वो फर्स्ट वेलोसिटी के इक्वल होगी जो कि 1429 मतलब फर्स्ट वैल्यू के इक्वल आ जाएगी। तो सेकंड वेलोसिटी कैसे फाइंड आउट होगी, वो फर्स्ट वेलोसिटी का टेंजेंशियल सेकंड वेलोसिटी का टेंजेंशियल कंपोनेंट, सेकंड वेलोसिटी का नॉर्मल कंपोनेंट और दोनों के स्क्वायर्स को स्क्वायर रूट लेने के बाद हमारे पास जो है वो वेलोसिटी वैल्यू आएगी। सिमिलरली सी टू जो है, तो ये हमारे पास टू डिफरेंट यूं कह लें कि क्वेश्चन बन गए हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन में नॉर्मल शॉक जो कि प्रीवियस एग्जांपल भी हमने की थी वो तमाम वैल्यूज यूज करनी है जिसमें सिंपल एम वन सी वन जो मिसिंग थी वैल्यूज एट फर्स्ट एंड पे, क्योंकि फर्स्ट एंड पे उसने पी वन सी वन और पी वन टी वन और वी वन दिया हुआ था, तो उसके जरिए हमने सी वन और एम वन इनके फर्स्ट एंड की तमाम वैल्यूज यूज कर ली, और फिर जब हमें एम वन का पता चल जाता है तो फिर वो जो हमारा पूरा गवर्निंग सेट ऑफ इक्वेशन है कंटिन्यूटी मोमेंटम फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ से जो हमने ये रेशियोज फाइंड आउट की हुई है उन इक्वेशंस को यूज करके M2, P2 over P1, T2 over T1 और V2 over V1 की वैल्यूज फाइंड आउट करेंगे उन इक्वेशंस में पुट करने के बाद, ये डायरेक्ट नहीं आ सकेंगे। सेकंडली जब ओब्लिक शॉक है तो तब वेलोसिटीज का बिहेवियर तो चेंज हो जाता है कि वेलोसिटी V1 V1 नहीं रहती बल्कि V1 N और V2 N में कन्वर्ट हो जाती है, नॉर्मल और टेंजेंशियल कंपोनेंट्स आते हैं और वो साइन और कोसाइन के फॉर्म में आएंगे। अच्छा, तो जो इक्वेशंस P2 ओवर P1 है उसके अंदर सिर्फ मैक नंबर का नॉर्मल कंपोनेंट यूज होता है, तो वहां पर वेलोसिटी का नॉर्मल कंपोनेंट यूज करके मैक नंबर 1 हम फाइंड आउट करेंगे। पहली बात तो ये कि नॉर्मल कंपोनेंट यूज होगा। दूसरी बात V1 कंप्लीट फाइंड आउट करने के लिए और V2 कंप्लीट V1 तो गिवन था, V2 फाइंड आउट करने के लिए V2 का टेंजेंशियल कंपोनेंट भी निकालेंगे और नॉर्मल भी। तो नॉर्मल कंपोनेंट जो है वो इस V2 के नॉर्मल कंपोनेंट की रेशियो से निकालेंगे हम V2 का नॉर्मल, और V2 टू का जो टेंजेंशियल कंपोनेंट है वो हमने एक चुके डिस्कशन के दौरान कहा था कि टेंजेंशियल कंपोनेंट जो है वो डिस्टर्ब नहीं होता। तो टेंजेंशियल कंपोनेंट अगर डिस्टर्ब नहीं होता तो इसका मतलब ये है कि टेंजेंशियल कंपोनेंट हमारे पास बिफोर एंड आफ्टर ओब्लिक शॉक क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो वो हमने वी टू टी और वी वन टी दोनों को सेम रखा था 1429। तो फिर हमने वी टू को क्या कह दिया कि वी टू कैसे फाइंड आउट करेंगे, वी टू एन स्केयर और वी टू टी स्केयर, इस सारे के स्केयर रूट से वो वैल्यूज को फाइंड आउट करेंगे। और उसके बाद जो C2 है वो टेम्परेचर T2 जब आप लोग फाइंड आउट कर लेंगे, और इसी तरीके से थीटा अल्टीमेटली लास्ट वैल्यू होगी जो हमने एवेल्युएट करना है इन टर्म्स ऑफ बीटा। तो ये टोटल जो अननोन्स थे जो हमने फाइंड आउट किए हैं, और वी कैन अगेन इंसाइट इनटू द ऑब्लिक शॉक बाय वेरियस कंबाइनिंग सम ऑफ द अर्लियर इक्वेशन। अब ऊपर वाली इक्वेशंस को ही एक दूसरे के साथ कंबाइनिंग इफेक्ट्स में वेलोसिटी V1 और V2 के नॉर्मल कंपोनेंट्स की जो रेशोज हैं उनका रिलेशन नए फॉर्म में ड्राइव करवाया है V1N और V2N। ये हमें देखना चाहिए कि यहाँ पर जी यहाँ पर V1N और V2N का एक और रिलेशन पहले से भी ड्राइव था रो टूज के फॉर्म में, अब यहाँ पर अगेन जो है वो ड्राइव हमने करवा लिया हुआ है रिलेशन, और टेन बीटा माइनस थीटा का एक रिलेशन, यानी कि यहाँ से टेन थीटा ये वो वैल्यू है जो लास्ट में जो अपेंडिक्स आप लोगों को दिखाया था तो उस अपेंडिक्स के अंदर यूज हो रही थी। तो इस फार्मूला को यूज करके आप लोग बीटा को इस्तेमाल करते हुए थीटा की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ तक यूं कह लें कि हमने अभी डिस्कशन में किया है, तो नेक्स्ट हम देखेंगे कि मैक नंबर को
इनफाइनाइट वैल्यू से जो जो आप लोग लोअर वैल्यूज की तरफ आते हैं तो डिफ्लेक्शन एंगल्स और जो शॉक एंगल बीटा है उसके ऊपर क्या चेंजेस आ रही होती हैं और वीक और स्ट्रॉन्ग शॉक्स कैसे बनते हैं। तो इंशाल्लाह जो हमारी नेक्स्ट डिस्कशन होगी वो इस डायग्राम के ऊपर होगी और फिर इससे रिलेटेड हम कुछ एग्जांपल्स को भी देखेंगे।